नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल JKR मेडिकोस में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्टर द्वारा बुखार, जुखाम, खांसी, सर दर्द में कौन सी दवाइयाँ दी जाती हैं, कौन सी एंटीबायोटिक दी जाती हैं और इन्हें कैसे लेना होता है। इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसमें सबसे पहले आती है एंटी कोल्ड टेबलेट। इस एंटी कोल्ड टेबलेट में 3 कंपोजिशन होता है। पहला होता है पैरासीटामोल 500 mg में आता है। दूसरा फेनिलेफ्रिन 10 mg में और क्लोरफेनारामाइन 2 mg में आता है। इस टेबलेट का यूज़ कॉमन कोल्ड के लिए यूज़ किया जाता है। बुखार आना, सर में दर्द, छींके आना, नाक बहना, आँखों से पानी आना, इन सभी प्रॉब्लम्स में एंटी कोल्ड टेबलेट का यूज़ किया जाता है। इसका ब्रांड नेम है सिनारेस्ट। इसका यूज़ जुकाम में किया जाता है। इसकी डोज इसे दिन में 2 बार दिया जाता है, सुबह शाम खाना खाने के बाद में। इसके बाद हमारी नेक्स्ट आती है जीरोडोल-पी टेबलेट। इसका कंपोजिशन होता है एसिक्लोफेनेक 100 mg और पैरासीटामोल 325 mg में आता है। इसका यूज़ बॉडी में दर्द हो या बुखार हो या सर में दर्द हो तब इसे दिया जाता है, यानी कि सीवियर पेन में इसको दिया जाता है। इसका इस्तेमाल भी सुबह शाम खाना खाने के बाद में किया जाता है। नेक्स्ट आती है हमारी एंटीबायोटिक टेबलेट। तो ज़्यादातर एंटीबायोटिक टेबलेट्स में एजिथ्रोमाइसिन दी जाती हैं। यह 500 mg में आती है। इसका यूज़ गले में दर्द, खांसी आदि इन्फेक्शन में इसका यूज़ किया जाता है। इसकी डोज की बात करें तो दिन में 1 बार इसका यूज़ किया जाता है खाना खाने के बाद में, या फिर एंटीबायोटिक में सिफिक्जिम 200 mg भी दे सकते हैं, या फिर सिफोरोक्सिम 250 mg भी दे सकते हैं। इनका यूज़ भी खाना खाने के बाद में किया जाता है, सुबह और शाम। इसके बाद नेक्स्ट आती है मोंटेक एलसी टेबलेट। इसका कंपोजिशन आता है मोंटेलोकास्ट सोडियम 10 mg में आता है और लिवोसिट्राजिन 5 mg में आता है। इसका यूज़ रात को सोते समय किया जाता है, क्योंकि इसमें नींद आने के चांसेस रहते हैं। इसका यूज़ छींक आना, रनी नोज़, आँखों से पानी आना, इसका काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। नेक्स्ट आती है हमारी कफ सिरप। कफ सिरप में ड्राई कफ में, यानी कि सूखी खांसी में रेक्स कॉफ DX सिरप यूज़ की जाती हैं। और एक आती है हमारी, अगर आपको खांसी के साथ में बलगम भी आ रहा है तो वेट कफ में ब्रोजेडेक्स दी जाती हैं, जो कि काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट दिखाती हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो केवल आपकी जानकारी के लिए बनाया गया है। इनमें से कोई भी मेडिसिन खुद से इस्तेमाल ना करें, डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।